दादी रसोई में बैठी हैं। उनकी सफेद बिल्ली दूध उबालती है, चाय बनाती है और प्याले में डालकर दादी के पास लाती है। दादी मुस्कुराती हैं और चाय पीने लगती है। दूसरे कमरे में दादा की काली बिल्ली शरारत करती है। वह अखबार फाड़ती है, कपड़े गिराती है और दादा को परेशान करती है। दादा गुस्से से उसे देखते हैं। दादा देखते हैं कि दादी की सफेद बिल्ली दादी को चाय पिला रही है। उनके चेहरे पर गुस्सा आ जाता है। वे चुपके से लकड़ी उठाते हैं और धीरे धीरे दादी की बिल्ली के पास जाते हैं। अचानक वे बिल्ली को मार देते हैं। दादी दौड़ कर आती है, बिल्ली को अपनी गोद में उठाती है और रोने लगती है। फिर भी किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।